Welcome to the second part of physics chapter 5, refraction through a lens. And in this part we are going to focus on formation of image by a lens. This is a pretty straightforward and simple part, and the whole idea is to learn the skill of drawing ray diagrams. You all have drawn ray diagrams for spherical mirrors, but that was the case of reflection. Here you have to draw ray diagrams for refraction through lenses, spherical lenses. Okay, so before starting, let us look at some principal rays for drawing ray diagram. Principal rays, principal means main rays. Okay, principal or construction rays for drawing ray diagrams. So generally we use three principal rays for construction of the ray diagrams. Actually, any two out of these three, two of three, okay, we use any two of these three principal rays for constructing the ray diagram. The first ray, see, side by side they have shown the principal rays for convex and concave lenses. Okay, so I hope that you have your notebooks and your pens and your pencils with you now, because here what we will do is whichever ray diagrams I am mentioning, you must draw them in your notebooks. Okay, this is apart from your exercises. These are your notes which you are taking while watching the video. Okay, so you will draw these ray diagrams as I am mentioning them. Okay, so the first ray, the first principal ray or the first main ray which we use in our ray diagram is a ray of light incident at the optical center O of the lens, which passes undeviated through the lens. Do you see this blue line over here in convex and concave both lenses? So this ray of light is incident at the optical center, and as you can see, and as we know that the ray of light which is passing through the optical center, it does not deviate, it does not refract, it passes straight without any deviation, without any bending. So that is the first most common ray which is used for drawing ray diagrams. Remember, a ray of light incident at the optical center. Okay, second ray which I want to talk about is a ray of light incident parallel to the principal axis, second most common ray which is used in the construction of ray diagrams. A ray of light incident parallel to the principal axis of the lens. After refraction, it passes through the second focus or appears to be coming from the second focus in case of concave lens. So suppose it's a convex lens, if the ray of light is incident parallel to the principal axis, after refraction, it will pass through the focus. If the ray of light is incident parallel to the principal axis, after refraction, it will appear to be coming from the focus. It will appear to be coming from the focus. So a ray of light incident parallel to the principal axis after refraction passes through the focus, and a ray of light incident parallel to the principal axis after refraction appears to be coming from the focus. Okay, so this is, you can say, the second most common ray which is used for constructing ray diagrams. So when I explain one of the ray, what you will do? You will pause the video and you will draw its ray diagram. So this is not the ray diagram. These are just the rays which we will use to draw ray diagram. But since it is in the form of a ray diagram, I will call these also ray diagrams. But these are not actual ray diagrams. These are rules for making ray diagrams, right? So you will make these rules, these figures which are shown to you by pausing the video. Okay, and I will keep on going ahead and talking about them. Okay, and you will pause in between and you will make this diagram, because these are your references which you will use for drawing ray diagrams further. Okay, third ray is one
which in case of convex lens, the third ray which is used for drawing ray diagram is the one which passes through the focus as it is incident on a convex lens. When it passes through the focus, it becomes parallel after refraction. It is exactly opposite to the second ray. Second ray was parallel and after refraction passes through the focus. This ray first passes through the focus, then gets refracted and becomes parallel to convex lens. What about the next one? Concave lens. In case of concave lens, we have a ray of light which is going towards the focus, F1. But after refraction, it becomes parallel to the principal axis. So the common thing in this third ray, which is used for making ray diagrams, is after refraction, these rays becomes parallel. But either it is incident through the focus or it is incident towards the focus in case of convex and concave lens respectively. Okay, so these, any two out of these three principal rays, we are going to use for the construction of ray diagram, whether we are making a ray diagram using a convex lens or a concave lens. Okay, so I hope that you have drawn these six figures, three each of convex and concave lenses. So what happens to these rays? So basically, as I told you, we draw any two of the rays. Okay, for different positions of the objects in front of a convex lens. So suppose object is placed at this point, like this. So we draw two rays, okay, from this object, any two out of these three. And then wherever these two rays meet behind the lens or on the right side of the lens, at that point an image will be formed. So we have to find the characteristics of images. Okay. So speaking about images, we have to understand that there are two main types of images, real and virtual. You might be aware about these terms, real image and virtual image. Real image is the image if formed when the rays of light actually intersect. When the rays of light actually intersect, they form real images. And projector is a device which emits the rays which form real image on the screen of the projector. Even your cinema hall has a projector, and on the screen of the cinema hall you see images. Those are real images. Okay, real images are always inverted in nature. Inverted means they are upside down. So how do you see erect images on the screen of cinema hall or of the projector? So they have a lens arrangement which again inverts that inverted image so that it can become erect. Okay, we will not talk about projector much here because our idea is to understand what is real image. Real image is ones which are formed by actual intersection of the images of the rays. Okay, virtual images, on the other hand, are not formed by the actual intersection of the rays. Virtual images are formed when the rays appear to meet behind a mirror. So basically, virtual images are always, or mostly, you can say, virtual images are mostly formed in mirrors. But in case of lenses, we also see in one or two instances that a virtual image can be formed. Lenses can also form virtual images. Okay, mirrors always form virtual images, not spherical mirrors. Spherical mirrors can form real and virtual images both. Plane mirror always forms virtual image, and in case of lenses, there can be virtual images in some instances. Virtual images are those images which are formed when the rays of light appear to meet. They don't actually meet. Okay, so here there is a distinction given between real and virtual image. I think rather than remembering any details which were given in the previous paragraph, if you just note down this table right now, you will understand the difference, and it will be easier for you to remember what is real and virtual image.
Real image is formed due to actual intersection of rays refracted by the lens. So this definition of real image is with respect to the lens. Okay, whatever I talked about real image earlier, it was on a general basis. So real images are not very new to us. So they are not only with respect to lenses. Real images can be formed with lenses also and with mirrors also. But this definition of real image in this chapter is given with respect to lenses. Virtual image, on the other hand, is formed when the rays refracted by the lens appear to meet if they are produced backwards. If the rays are produced backwards, what happens? If the rays are produced backwards, then a virtual image is formed. When these rays of light appear to meet backwards, when they are produced backwards. Backwards means behind the lens or behind the mirror. Okay, a real image can be obtained on a screen. A virtual image cannot be obtained on a screen. It can be seen with your eyes. A real image is inverted with respect to object. A virtual image is erect with respect to the object. Example, the image of a distant object formed by convex lens. And here, the example is the image of an object formed by a concave lens is always virtual. Okay, so these are the differences. Please remember them. Okay, now there are some steps for the construction of ray diagrams for a lens. I'm also going to teach you the techniques, you can say, which we are going to use to draw ray diagrams. But we should also read the techniques which are given in the textbook. Okay, so there are certain shortcuts also which we are going to study, so that I'm going to make sure that you master this art of drawing ray diagrams in case of lenses, right? So there will be techniques which will be given by me, but before that, what is the textbook way of drawing ray diagrams we must understand. So what is a ray diagram? First of all, let's figure that out. A ray diagram, to determine the position and the characteristic of image formed by a convex lens, is drawn following the steps given below. What does a ray diagram do? It determines the position and characteristic of the image. Okay, so in this case, we are learning to draw ray diagram formed by a convex lens. Number one, first step of drawing ray diagram. Draw a line PQ across the paper. That is the principal axis. So first of all, you have to start with the principal axis. Remember that. You will draw nothing, but first you will draw principal axis. Then on this principal axis, in the middle, you will choose a point O as optical center. In the middle of principal axis, so all the diagrams, all the ray diagrams which you are going to draw, you will try to draw them on the middle of the page. On the middle of the page, okay? Not on the side, not on the upper or lower portion, but on the middle of the page. Doesn't matter you waste one whole page, does not matter, okay? Your ray diagram should be neat. Unless and until you are pro with drawing ray diagrams, don't take chances of drawing ray diagrams on corners of the pages, upper or bottom corners or anywhere. Just draw big, understandable ray diagram with big lens, not huge lens, but yeah, proportionally visible lens, and you know, your image and your object will be more clearer, and you will be able to, you know, explain how you have drawn image, or your ray diagram will be clearer, so you get marks very easily. Please note these you know, instructions which I'm giving you, because you know, in science, in ICSE school, in ICSE board, most of the students they lose marks in science. Now CBSE also is following the same suit. They are making their checking stricter and stricter in science, where I feel that a student can achieve more than 90, he is stuck between 85 and 90. Where I feel that a student should definitely cross 80, he is stuck in 70s. Why is this happening? Because small mistakes are not entertained by the boards. CBSE or ICSE, any board, they are ruthlessly cutting marks, because they want
only eligible student to take science in class 11th and 12th. There are many ineligible students, they just opt for science in class 11th and 12th. It is not me to say that who is eligible and who is ineligible. But yes, there are many such students who opt for science just in the, you know, peer pressure, and they don't actually deserve to take science. They opt because they just want to opt. Okay, they don't, they really don't deserve. And these people, they don't pay attention to the details. That's what I want you to learn. You have to pay attention to the details. Okay, so for that, your proper presentation is absolutely necessary. So the first thing which I told you, I'll repeat again, we have to draw principal axis, a straight line. On the center of principal axis, choose a optical center, and now draw a convex lens and its principal section. अब convex lens कैसे बनाना है? तो ऐसे दो curve line बनानी है. तो बहुत लोग क्या करते हैं ना, let me tell you this, I feel to talk about this. Many people, what they do is, let me first make principal axis and everything. Let me draw a principal axis. ठीक है, ये अपना principal axis है. यहाँ पे एक point choose करेंगे in the center. Let's say this is point O. यहाँ पे ना सबसे पहले lens बनाने के लिए, what you do is, you make the principal section. प्रिंसिपल सेक्शन मतलब ऐसा डॉटेड लाइन. अब क्या हो गया, तुम्हारे पास फिक्स हो गया कि लेंस कॉन्वेक्स है सपोज, तो ये दो जो उसके एंड पॉइंट्स हैं, इनको हमें जॉइन करना है कर्व्ड लाइन से. वो कर्व्ड लाइन कैसी होनी चाहिए, बल्ज्ड आउटवर्ड्स. ठीक है, मतलब ऐसे, ये ऐसे और ये ऐसे. ठीक है, फिर भी मेरा ये जो लास्ट वाला लाइन ड्रॉ किया इतना मुझे अच्छा नहीं लगा. ये फ्री हैंड ड्रॉ करना है. ठीक है, बहुत बच्चे क्या करते हैं कि इस ये जो कर्व्ड लाइन बनाया ना, ये भी कंपस से बनाते हैं. मत करो ये सब. पहली बात, लेट मी क्लियर इट आउट फॉर यू, इसमें सिर्फ स्केल और पेंसिल का यूज करना है, इरेजर भी नहीं यूज करना है. इरेजर मतलब क्या, इरेजर रेयरली कभी जरूरत पड़ी तो. इरेजर होगा तो तुमको यही लगेगा कि मिस्टेक होगा तो चलता है. मैं बोलूंगा मिस्टेक नहीं चलता है. तुम्हें इतनी प्रैक्टिस करनी है कि मिस्टेक होना ही नहीं चाहिए. इरेजर साइड में रखो, तो जब भी तुम प्रैक्टिस कर रहे हो, अगर गलती हुई क्रॉस करो और फिर से ट्राई करो रे डायग्राम बनाने का. मैंने कंस्ट्रक्शन जब भी सिखाया है, जिस बच्चे ने मेरे पास कंस्ट्रक्शन सीखा है मैथ्स में, तो उसको पता है कि मैं ऐसे ही, मेरा रूल है कि इरेजर को अंदर रख दो, इरेजर भूल जाओ, इरेजर अपने को नहीं चाहिए, इरेजर का कोई काम नहीं, इरेजर को साइड में रखो. ठीक है, ये जो कंस्ट्रक्शन जो तुम करोगे, इसमें मोस्टली तुम यूज करोगे तुम्हारा पेंसिल और स्केल. लेंस बनाना है तो फ्री हैंड बनाना है, चाहे वो कॉनकेव हो या कॉन्वेक्स, उसमें कंपास का यूज नहीं करना है. ठीक है, ये बात मैं क्लियर बता रहा हूं. कोई भी बच्चा ये कंस्ट्रक्शन मतलब ये मेजरमेंट के साथ नहीं बनाने वाला, नहीं बनाना अपने को, कोई भी मेजरमेंट नहीं लेना, 2 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर. वी आर नॉट डूइंग रे डायग्राम्स विद द मेथड ऑफ कंस्ट्रक्शन. We are doing ray diagrams just for the sake of, you can say, exhibition. ठीक है, कि दिखाना है अपने को सिर्फ, demonstration, sorry, exhibition से भी better word, demonstration करना है अपने को कि ray, अगर एक object यहाँ पे रखा है, उससे rays आती है दो और ये ऐसे image बनाती है. That's it, जिससे image की characteristic और उसका nature पता चलना चाहिए. That is the only objective. Construction नहीं करना है. This is not geometrical construction. तो यहां पे मेजरमेंट 2 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर, कंपास, आर्क, रे, ये सब सिर्फ तुम्हें अंदाजे से करना है. यही सारी टेक्निक के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे इस पार्ट में. ठीक है, चलो, तो ये समझ में आया पहले क्या करना है. लेंस तक बना दिया अपने. सेकंड क्या है, चूज अ प्रॉपर स्केल एंड मार्क टू प्रिंसिपल फोकाई F1 एंड F2 ऑन प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, F1 on the left, F2 on the right. ठीक है, and make sure that OF1 is equal to OF2. अब यहां पे I choose to differ, because बहुत बार क्या होता है कि इतना measurement लेके जो mark करते हो proper scale से, जिस जो मैंने अभी मना किया तुम्हें, ठीक है, इससे क्या होता है, कभी कभी ray diagram सही नहीं बनता.
कभी कभी बनता भी है, ऐसी कोई बात नहीं है कि हमेशा नहीं बनता, बनता है, लेकिन अगर तुम्हारा एक रे पैरेलल नहीं गया प्रिंसिपल एक्सिस से तो क्या होगा? तो ये जो तुमने मार्क किए हुए पॉइंट है ना, वहां से रे नहीं पास होगी, फिर उसको जबरदस्ती पास करवाना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है कि ऐसे कोई पॉइंट मार्क करने की अपने को जरूरत नहीं है। ये टेक्निक की बात मैं डिटेल में करने वाला हूं, ठीक है? अच्छा, उसके बाद क्या है, ड्रॉ अ स्ट्रेट लाइन ए बी ऑन प्रिंसिपल एक्सिस टू रिप्रेजेंट लीनियर ऑब्जेक्ट। तो जो भी हमारा ऑब्जेक्ट होगा वो लीनियर ऑब्जेक्ट होगा, लीनियर मतलब लाइन, हमारा ऑब्जेक्ट एक लाइन जैसा दिखेगा। अच्छा, ऑब्जेक्ट हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही बनाना है, ऑब्जेक्ट विल ऑलवेज बी अबाउ प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है? उसकी जो हाइट है अकॉर्डिंग टू द गिवन स्केल, वो लोग बोल रहे हैं कि बनाओ, पोजिशन अकॉर्डिंग टू द गिवन स्केल चूज करो, ये अंदाजे से चूज करना है अपने को। ऑब्जेक्ट की हाइट लेंथ से ज्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए, ये पहली चीज। ऑब्जेक्ट शुड नॉट बी टॉलर देन द साइज ऑफ द लेंस, ऑब्जेक्ट शुड ऑलवेज बी स्मॉलर देन द साइज ऑफ द लेंस, ठीक है? तो इसका मतलब क्या है कि यहां पे जो मैंने रे डायग्राम बनाया है, सपोज यहां पे मैं ऑब्जेक्ट कहीं पे बना दूं, ठीक है, स्ट्रेट लाइन, ठीक है? अब ये ऑब्जेक्ट मैंने बनाया, ये छोटा है लेंस के हिसाब से, लेंस एक्चुअली और थोड़ा बड़ा हो सकता था, लेकिन अगर ये ऑब्जेक्ट मैंने ऐसा बना दिया, सपोज तो ये गलत है, दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग, ये ऑब्जेक्ट वैसा मत बनाओ, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है जहां पे तुम बना रहे हो ये इनफाइनाइट डिस्टेंस नहीं है, दिस इज रॉन्ग। प्लीज डोंट मेक ऑब्जेक्ट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस इन फ्रंट ऑफ द लेंस, नियर द लेंस, बिगर देन द साइज ऑफ द लेंस, डोंट डू दैट, ओके? ये गलती मत करना, ये मेरी तरफ से मेरा टेक्निक बता रहा हूं, ठीक है? दूसरा टेक्निक मैंने क्या बोला कि ऑब्जेक्ट की हाइट को छोटा रखना है और उसकी पोजीशन अंदाजे से बनानी, F1 F2 बाद में मार्क करना है आराम से, रे डायग्राम ड्रॉ करने के बाद, इमेज मिलने के बाद, ठीक है? अंदाजे से करना है, मैं सिखाऊंगा तुम्हें हर एक। अच्छा, उसके बाद ड्रॉ अ सेकेंड रे, अच्छा फर्स्ट, हाँ, ड्रॉ वन रे ऑफ लाइट AO फ्रॉम द टॉप पॉइंट पासिंग स्ट्रेट थ्रू ऑप्टिकल सेंटर। तो पहली रे ये लोग ने जो सिलेक्ट की है वो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है, और दूसरी रे कहाँ से सिलेक्ट की है, दूसरी रे सिलेक्ट की है वो लोग ने पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। अच्छा, दूसरी रे हम लोग पासिंग थ्रू द फोकस भी बता सकते हैं, इन विच केस इट विल बिकम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन, बट अगर तुमने पैरेलल रे चूज की है टू द प्रिंसिपल एक्सिस एज एन इंसिडेंट रे, सो इट विल पास थ्रू द फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन एंड देन इट विल इंटरसेक्ट समवेयर ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस, ठीक है? तो दोनों में से कोई भी रे तुम सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे तीन रे सिलेक्ट की है, हमको सिर्फ दो रे से ही रे डायग्राम बनाना है, तीन रे नहीं बनाना, ठीक है? अगर अच्छा, उसके बाद जहां पे ये रेज इंटरसेक्ट करती है वहां पे तुम्हें इमेज मिलेगी ए डैश बी डैश, ठीक है? तो इमेज की कैरेक्टरिस्टिक तुम पता लगा सकते हो, जो हम लोग पता लगाएंगे। कॉनकेव लेंस में भी हम ऐसे ही करेंगे, कॉनकेव लेंस होगा तो ऑब्जेक्ट बनाएंगे, लेंस बनाएंगे, ये सब जैसे हमने किया वैसे ही करेंगे, ठीक है? सो लेट अस बिगिन विथ द रे डायग्राम्स ड्रॉइंग, ठीक है? सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक एंड लोकेशन ऑफ इमेजेस फॉर अ कॉन्वेक्स लेंस शुरू किया हमने, कहाँ से, फॉर फाइंडिंग द कैरेक्टरिस्टिक एंड लोकेशन ऑफ इमेजेस फॉर अ कॉन्वेक्स लेंस, ओके? एंड द फर्स्ट केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, केस वन इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, और ब्रैकेट में देखो क्या लिखा है, दैट इज यू इज इक्वल टू इंफिनिटी। अब तुम बोलोगे सर ये यू क्या है, आपने तो बताया नहीं अभी तक। यहां पे लिखा है यू विल डिनोट द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम द लेंस, इसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तुम्हें चाहिए तो तुम लिख सकते हो अभी, यू इज इक्वल टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। एफ क्या है, एफ है फोकल लेंथ, OF1, OF2 जो यहां पे तुम्हें दिख रहा होगा, ठीक है? उसके बाद V क्या है, इमेज डिस्टेंस। H1 क्या है, ऑब्जेक्ट
हाइट। एच टू क्या है? इमेज, हाइट, ये सब हम लोग न्यूमेरिकल्स जब सॉल्व करेंगे ना उसमें हम लोग यूज करने वाले, सब कुछ यूज होगा, ठीक है। उसके न्यूमेरिकल्स के फॉर्मूला सब बताऊंगा मैं, डिटेल में डिस्कस करूंगा, बट दिस इज द टाइम नॉट फॉर डिस्कसिंग ऑल दीज। द फर्स्ट रे डायग्राम इज फॉर दैट फर्स्ट केस यूजिंग कॉन्वेक्स लेंस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, यू इज इक्वल टू इंफिनिटी। इंफिनिटी का तो सिंबल पता है। सो इन दिस फिगर 5.30 यू कैन सी दैट टू रेज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आर इंसिडेंट ऑन अ कॉन्वेक्स लेंस। कैन यू सी टू रेज, वन ब्लैक एंड वन ब्लू, दे आर इंसिडेंट ऑन द कॉन्वेक्स लेंस एंड आफ्टर रिफ्रैक्शन व्हाट विल हैपन टू देम। इफ यू वॉन्ट द आंसर टू दिस क्वेश्चन कि आफ्टर रिफ्रैक्शन ये कहां से जाएगी, तो यू शुड रिमेंबर आई जस्ट टॉट यू द प्रिंसिपल और कंस्ट्रक्शन रेज फॉर रे डायग्राम। और उसका जो सेकेंड रे था वो क्या था? वेन एवर अ रे इज इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस इन केस ऑफ कॉन्वेक्स लेंस आफ्टर रिफ्रैक्शन इट पासिस थ्रू द फोकस। तो वैसे ही ये दोनों रे पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस इंसिडेंट हुई एंड आफ्टर रिफ्रैक्शन दे पास थ्रू फोकस। मतलब एक ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे, इंफिनिटी क्या होता है पहले ये समझो, इंफिनिटी इज अ वेरी लार्ज डिस्टेंस। जैसे तुम्हारे पास एक छोटा सा लेंस है, वो लेंस के रिस्पेक्ट से इंफिनिटी क्या है? इंफिनिटी है तुम्हारे विंडो के बाहर किसी कोई एक ट्री या फिर कोई एक बिल्डिंग, तुम्हारे विंडो के बाहर कोई एक ट्री या कोई एक बिल्डिंग, ऑफकोर्स वो बहुत दूर होगा, ठीक है, इतना करीब तो होगा नहीं कि घर के अंदर ट्री आ रहा है, हो सकता है आ सकता है, लेकिन मैं थोड़े दूर वाले ट्री या दूर वाले बिल्डिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तुम्हारे विंडो के बाहर छोटे से एक रोड के बाद सामने कोई एक ट्री या बिल्डिंग अगर तुम्हें दिख रहा है, तो उसको हम बोल सकते हैं विथ रिस्पेक्ट टू लेंस दैट ट्री और दैट बिल्डिंग और दैट ऑब्जेक्ट इज एट इनफाइनाइट डिस्टेंस, इज एट इंफिनिटी, ठीक है। तो इंफिनिटी इज अ वेरी फार डिस्टेंस। ऐसा मत सोचना कि तुम्हारे पास एक छोटा लेंस है एंड विथ रिस्पेक्ट टू दैट लेंस द इनफाइनाइट डिस्टेंस इज, सपोज यू आर इन खारगर एंड इनफाइनाइट डिस्टेंस इज लेट्स से वाशी और नेरुल और मे बी मोर फार, मे बी मुंबई और मे बी पुणे, डोंट गो दैट मच, ठीक है। लेंस छोटा सा होता है, उसकी फोकल लेंथ से कंपेयर करेंगे तो इनफाइनाइट डिस्टेंस इज अ बिगर डिस्टेंस, कंपेरेटिवली बिगर डिस्टेंस। कितना बिगर? कंपेरेटिवली तुम्हारे विंडो से बाहर अगर देखेंगे तो कोई एक ऑब्जेक्ट, ट्री या बिल्डिंग है उतना दूर, दैट इज इंफिनिटी अकॉर्डिंग टू द मैथमेटिक्स ऑफ लेंस, ठीक है। सो इंफिनिटी का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, ठीक है। तो वैसे इंफिनिटी से अगर कोई दो रेज आती है पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, दो आफ्टर रिफ्रैक्शन दे कन्वर्ज एंड दे मीट एट अ पॉइंट। अब यहां पे क्या हो रहा है पता है? यहां पे इमेज कैसी बन रही है? ये इमेज डिमिनिश्ड है, डिमिनिश्ड, याद रखना, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा हूं। और सबसे पहले कौन सी कैरेक्टरिस्टिक बताई मैंने? साइज बताई, डिमिनिश्ड ऑलमोस्ट टू अ पॉइंट। अच्छा, ये रेज ऑफ लाइट रियली मीट कर रही है आफ्टर रिफ्रैक्शन, मतलब ये इमेज रियल भी हो, ये दूसरी कैरेक्टरिस्टिक। द इमेज इज डिमिनिश्ड, उसकी साइज बताई मैंने, पहली कैरेक्टरिस्टिक, पॉइंट साइज होगी डिमिनिश्ड, इतनी छोटी होगी कि पॉइंट साइज होगी, रियल होगी क्योंकि रेज ऑफ लाइट एक्चुअली मीट कर रहे हैं एंड इट विल बी इन्वर्टेड। अब पूछोगे इन्वर्टेड क्यों? इन्वर्टेड इसीलिए बिकॉज ऑल रियल इमेजेस आर इन्वर्टेड, ऑल रियल इमेजेस आर इन्वर्टेड, सो दिस इमेज विल बी रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश टू अ पॉइंट, ठीक है। तो इसका मतलब है जब कोई भी ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होगा तो उसकी जो इमेज बनेगी वो डिमिनिश्ड, रियल और इन्वर्टेड। लेकिन कभी ऐसा भी हो सकता है कि इंफिनिटी से थोड़ा नजदीक हो ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो यहां से ये जो ऑब्जेक्ट है, यहां से जो दो रेज आएगी उसको हम ऐसे ये दो रेज के टर्म्स में समझ सकते हैं। डू यू सी दीज टू रेज? दे आर नॉट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस बट दे आर पैरेलल टू ईच अदर। They are not parallel to principal axis, but they are parallel to each other. And whenever two parallel rays of light are incident on
a convex lens, after refraction, they appear to meet, they actually meet, they intersect at the focal plane. मतलब जहां पे तुम्हारा फोकस है ना F2, उसी के ऊपर एक फोकल प्लेन है जो मैंने तुम्हें बताया था पहले उसकी डेफिनेशन फर्स्ट पार्ट में. तो वो F2 के नीचे अगर तुम एक इमेजिनरी लाइन बनाओ तो किसी एक पॉइंट पे ये दोनों रेज इंटरसेक्ट करेगी. अब ये दोनों रेज कौन सी है वो देखो. दोनों रेज पे फोकस करो. कौन सी रेज के बारे में मैं बात कर रहा हूं? ये जो दोनों रेज है उसमें से पहली रे इज पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर विच विल पास थ्रू अनडेविएटेड विदाउट एनी डेविएशन. और जो सेकेंड रे है इट इज पासिंग थ्रू फोकस. तो जो ऑप्टिकल सेंटर में से पास हो रही है रे वो तो अनडेविएटेड जाएगी और जो फोकस में से एंटर कर रही है दैट इज द थर्ड कंस्ट्रक्शन रे. इफ यू रिमेंबर दैट इज द थर्ड कंस्ट्रक्शन रे. ठीक है. तो जो रे ऑप्टिकल सेंटर में से जा रही है वो तो अनडेविएटेड जाएगी लेकिन जो सेकेंड रे है वो फोकस में से जा रही है एंड आफ्टर बीइंग इंसिडेंट ऑन द कॉन्वेक्स लेंस थ्रू द फोकस इट विल बिकम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन एंड इट विल मीट दैट फर्स्ट रे ब्लैक रे एट अ पॉइंट ए डैश. ए डैश दिख रहा है तुम्हें? ए डैश. ठीक है. अब ये पॉइंट पे अगर तुम एक लाइन बनाओगे परपेंडिकुलर टू द प्रिंसिपल एक्सिस तो तुम्हें पता चलेगा कि ये जो लाइन है वो फोकस पे एग्जैक्टली फोकस पे मीट कर रही है. एग्जैक्टली फोकस पे मीट कर रही है. इसका मतलब है फोकस पे एक इमेज बनेगी. अच्छा अभी तुम्हें ऑब्जेक्ट दिख रहा है क्या यहाँ पे कहीं भी? ऑब्जेक्ट दिख रहा है? नहीं दिख रहा है. मतलब ऑब्जेक्ट इज इट इज एट अ फार डिस्टेंस. ऑब्जेक्ट इज एट अ वेरी फार डिस्टेंस. यू इज वेरी मच ग्रेटर देन एफ. मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इज नॉट इन्फिनिटी बट वेरी मच ग्रेटर देन एफ. इन्फिनिटी से थोड़ा कम. तो ऑब्जेक्ट तो दिख नहीं रहा है लेकिन ऐसे फार ऑब्जेक्ट से जब दो पैरेलल रेज ऑफ लाइट आती है दे मेक देयर इमेज ऑन द फोकस. दे इंटरसेक्ट एट फोकल प्लेन एंड मेक द इमेज एट फोकस. हाउ इज द इमेज? इमेज की कैरेक्टरिस्टिक क्या है? इमेज इज रियल. सबसे पहले व्हाई रियल? इमेज इज रियल बिकॉज द रेज ऑफ लाइट एक्चुअली मीट आफ्टर रिफ्रैक्शन. It is inverted. Why inverted? Because whenever the image is real, it has to be inverted. All the real images are inverted. Remember all this. And it is highly diminished. Just imagine ये बहुत दूर से ये rays of light आ रही है. हो सकता है ये rays of light किसी object से आ रही है. वो object है tree. वो tree का जो image बनेगा focus पे वो इतना छोटा होगा. मतलब क्या है कि object बहुत बड़ा है ट्री जैसा है और उसकी जो इमेज है इतनी छोटी है लेंस से कंपैरेटिव. उसका साइज एक छोटे से लेंस से कंपैरेटिव. मतलब द इमेज इज हाईली डिमिनिश्ड. रियल इन्वर्टेड एंड हाईली डिमिनिश्ड. ठीक है. सो दिस इज द फर्स्ट केस जो मैंने डिटेल में डिस्कस किया तुम्हारे पास तुम्हारे साथ. तो जब भी फर्स्ट केस की बात करता हूं फिर से. व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी और वेरी फार अवे द इमेज will be formed at focus. उसका location सबसे पहले तुम्हें बताना है. क्या बताना है? location. location क्या है? आई होप यू आर नोटिंग ऑल दिस डाउन. जो मैं चीज बोल रहा हूं अगर तुम नोट नहीं करोगे मेरे पास तो रिकॉर्डेड है और फिर तुम आओगे वही डाउट लेके तो मेरी तरफ से तो बिल्कुल हेल्प एक्सपेक्ट करना ही मत. ठीक है. तो नोट्स लेना बहुत जरूरी है. सिर्फ सुनो मत और लेथार्जिक की तरह मत बैठे रहो. इसको नोट करो चीजों को. ये इंपॉर्टेंट चीज है. ठीक है. सो whenever द इमेज सॉरी द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी और वेरी फार अवे फ्रॉम द लेंस द इमेज इज फॉर्म्ड एट द फोकस. लोकेशन क्या है? एट द फोकस और इन द फोकल प्लेन. ऐसे भी बोल सकते हो. कोई बोलता नहीं इन द फोकल प्लेन. सब लोग एट फोकस ही बोलते हैं तो तुम भी एट फोकस बोल. ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस. ऑफकोर्स ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस ही बनेगा क्योंकि रियल इमेज. अच्छा इमेज इज रियल. ये उसकी कैरेक्टरिस्टिक है. पहले लोकेशन हो गया अब कैरेक्टरिस्टिक. रियल inverted and highly diminished. Real inverted and highly diminished. चाहे infinity का case हो चाहे very far away का case हो ये सारा location और image characteristic same रहेगी. अब तुम्हें क्या करना है पता है? ऐसे हमारे पास 6 location है object के और 6 location है image के और उसके 6 characteristics है. 6. You have to memorize all of them. And I will tell you why. I will tell you why. Because you cannot memorize the ray diagram. You have to draw the ray diagram
on the basis of the information which is already in your mind. तो अगर तुम्हें memorized है कि अगर object infinity पे है, अगर object infinity पे है या फिर very far away है, तो image कहाँ पे बनेगी? Focus पे. कैसी होगी? Real inverted, highly diminished. ठीक है, मैं बना सकता हूँ. इतना पता है ना, मैं ray diagram बना सकता हूँ. नहीं तो तुम ray diagram नहीं बना पाओगे, क्योंकि तुम try करोगे, लेकिन क्या होगा कि फिर तुक्का लगेगा और ray diagram गलत होगा, और मैं वो नहीं चाहता. इसलिए मैं पहले ही क्लियर कर रहा हूं तुम्हें क्या लर्न करना पड़ेगा. क्या लर्न करना पड़ेगा? ऑब्जेक्ट का लोकेशन, इमेज का लोकेशन और इमेज कैरेक्टरिस्टिक्स, ये लर्न करना पड़ेगा तुम्हें. अच्छा, और एक चीज लर्न करनी पड़ेगी, दैट इज एप्लीकेशंस. एप्लीकेशन मतलब क्या? इसके यूजेस. सो इन दिस मैनर अ कॉन्वेक्स लेंस इज यूज्ड ईदर एज अ बर्निंग ग्लास. बर्निंग ग्लास सोचो, बर्निंग ग्लास. बर्निंग ग्लास में रेज ऑफ लाइट कहां से आती है? फ्रॉम अ फार अवे सोर्स. और ये सोर्स तो एक्चुअली इंफिनिटी पे है, सन. सन से रेज ऑफ लाइट आती है और वो कन्वर्ज होके एक पेपर पे मीट करती है, और वो पेपर को हीट करके बर्न कर देती है. ठीक है. एंड इन अ कैमरा लेंस, कैमरा लेंस में भी जो इनफाइनाइट डिस्टेंस पे कोई ऑब्जेक्ट होता है, उसका फोटो हम खींचते हैं, और उसकी जो इमेज है वो कहां बनती है पता है? तुम्हारे कैमरा के फिल्म के ऊपर. अब तो फिल्म नहीं होती डिजिटल कैमराज में, लेकिन उसका एक अंदर डिजिटल स्क्रीन होता है जो कैप्चर करता है इमेज. वो कहां पे होता है? कैमरा के लेंस के फोकस पे. कैमरा में लेंस होता है ना, वो लेंस के फोकस पे एक स्क्रीन होता है या फिर एक फिल्म होती है, वहां पे वो इमेज बनती है. और वो इमेज कैसी होती है? रियल इन्वर्टेड एंड हाईली डिमिनिश्ड. ठीक है. अच्छा, और क्या है? ठीक है, बस और कुछ नहीं है. तो ये पहला लोकेशन था ऑब्जेक्ट का. ऐसे छह और लोकेशन, आई एम सॉरी, ऐसे पांच और लोकेशन है, मतलब टोटल छह लोकेशन है. लेकिन मैंने तुम्हें बताया था कि मैं तुम्हें टेक्निक बताने वाला हूं, तो अब उस टेक्निक की बात करेंगे. ठीक है, लेट मी ड्रॉ द रे डायग्राम फॉर यू. तो मैं जो ब्रैक कर रहा था, तुम्हें लग रहा है क्या सर तो क्या दे रहता है, टेक्निक बताएंगे. बताओ बताओ टेक्निक बताओ. ये लो टेक्निक, आई एम रेडी टू शो यू द टेक्निक. ठीक है, सबसे पहले मैंने क्या बोला था, तुम्हारे स्क्रीन के सॉरी तुम्हारे पेपर के सेंटर पे तुम बनाओगे प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के सेंटर पे तुम क्या लोगे? एक पॉइंट. ये क्या है? ऑप्टिकल सेंटर. ये ऑप्टिकल सेंटर से पास होता हुआ तुम एक लाइन बनाओगे. ठीक है. अच्छा, ये जो लाइन है, ये जो लाइन है, इसको तुम ऐसे कर्व लाइन से ज्वाइन करोगे. ज्वाइन किया. ठीक है, यहां से एक और एक कर्व लाइन बनाओगे. देखो, मैं ये जो मेरा हार्डवेयर यूज कर रहा हूं, ग्राफिक टैबलेट, उस पे मतलब अच्छे डायग्राम्स बनाना बहुत एक अच्छा आर्टिस्ट चाहिए. काफी आर्टिस्ट ऐसे ग्राफिक टैबलेट्स यूज करते हैं और उस पर बहुत अच्छा आर्ट होता है, और अच्छा सॉफ्टवेयर भी चाहिए. तो मैं ना तो एक अच्छा आर्टिस्ट हूँ, ना तो मेरे पास कोई ऐसा कटिंग एज सॉफ्टवेयर है. ठीक है, मैं बहुत ही नॉर्मल कर रहा हूँ, तो मेरा कर्व यहाँ वहाँ शायद गलत हो सकता है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, लेकिन लेंस बहुत स्मूथ होता है. तुम जब पेंसिल से ड्रॉ करोगे तो स्मूथ कर्व ड्रॉ करने की प्लीज कोशिश करना. ठीक है, अगर तुम्हारे पास स्टेंसिल है, स्टेंसिल, यू नो स्टेंसिल, हो सकता है तुम्हें पता नहीं हो, पता हो पता नहीं, लेकिन मैंने तो यूज किया हुआ स्टेंसिल जब मैं इंजीनियरिंग में था. ठीक है, अगर तुम्हारे पास स्टेंसिल है तो स्टेंसिल से तुम बना सकते हो कर्व्स, कोई प्रॉब्लम नहीं. लेकिन अगर तुम्हारे पास स्टेंसिल नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम फ्री हैंड भी बनाओ, फ्री हैंड भी बनाओ, और फ्री हैंड से भी तुम्हारा लेंस अच्छा बनेगा. बट कोशिश करो फ्री हैंड ही बनाओ. ठीक है, अब मैंने क्या बोला, मैं वो वाला रे डायग्राम ड्रॉ करूंगा, लेकिन मैं कुछ रूल्स फॉलो नहीं करने वाला. कौन सा रूल है? कि जो उन्होंने बोला कि पहले ही फोकस मार्क करो, मैं वो फोकस मार्क नहीं करूंगा पहले. ठीक है, आई एम नॉट गोइंग टू मार्क द फोकस. सी, सो मैं दो रेज सिलेक्ट करूंगा, एक तो ऑप्टिकल सेंटर से आएगा,
एक आएगा यहाँ पे, अभी दो बहुत दूर से आ रहे हैं तो ये ऑफ कोर्स लेंस से, लेंस के ऊपर से आ रहे होंगे ये रेज, ऑब्जेक्ट तो दिख नहीं रहा अपने को, ठीक है। दूसरा रे जो मैं बनाऊंगा दैट इज समवेयर कमिंग ओवर हियर, इसको भी पैरेलल बनाऊंगा मैं, पैरेलल टू दैट अबाउ ऊपर वाला रे, पैरेलल दिख रहा है ना, ठीक है, पैरेलल दिख रहा है। तो ये कंस्ट्रक्शन नहीं है, सब अंदाजे से करना है, कंस्ट्रक्शन से नहीं कर सकते। अच्छा, ये जो रे है ये अनडिविएटेड पास होगा ऑप्टिकल सेंटर से, तो इसको आगे एक्सटेंड कर सकते हो, ठीक है। और ये वाला जो रे है ये आगे मैं बताता हूं कैसे जाएगा, ये आगे ऐसे ही जाएगा सीधा सीधा। अरे पैरेलल हो जा भाई प्रिंसिपल एक्सिस से। या सो द रे ऑफ लाइट विच इज इंसिडेंट थ्रू द फोकस, ये फोकस से आ रहा है, ये मतलब तुम्हारा फोकस तुम्हें मिला है यहाँ पे। तुम्हें अच्छा इसका लोकेशन अगर चेंज करना है तो तुम कर सकते हो, मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे, क्योंकि मुझे लग रहा है फोकस, अगर ये पॉइंट फोकस है तो थोड़ा नजदीक हो गया लेंस के हिसाब से फोकस, इसको थोड़ा दूर कर सकते हैं, ठीक है। देखो कैसे, मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ, मुझे लगता है, हाँ मुझे लगता है, एक मिनट थोड़ा और दूर करता हूँ, ये थोड़ा दूर हो गया, हाँ ये सही है, ठीक है, यहाँ पे सही है। अच्छा यहां पे अगर मैं रखता हूं तो व्हेन आई एक्सटेंड इट, व्हेन आई एक्सटेंड इट, हाँ ये सही है, ठीक है। ये सपोज ये जो पॉइंट है, दिस पॉइंट विच आई एम टॉकिंग अबाउट, इट कैन बी आर F1, इट कैन बी आर F1। अच्छा व्हाट अबाउट द सेकेंड रे, दिस रे, सी दिस रे कैन कम ओवर हियर। मैंने F2 मार्क नहीं किया है, अभी मैं कर रहा हूं, बात समझो मेरी, ठीक है। क्या हुआ भाई, एक मिनट इसको मैं लेके यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा नीचे कर देंगे, पैरेलल थ्रू द प्रिंसिपल एक्सिस दिखना चाहिए ना। द रे ऑफ लाइट इंसिडेंट ऑन अ कॉन्वेक्स लेंस थ्रू इट्स फोकस, इंसिडेंट ऑन अ कॉन्वेक्स लेंस थ्रू द फोकस, इट बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन, ये देख, ठीक है, अब ये बन गया। अब मैं थोड़ा इसको एरोस दे देता हूं, दिस इज द फर्स्ट रे विच इज इंसिडेंट थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर, पासेस अनडेविएटेड, दिस इज द सेकेंड रे विच इज इंसिडेंट थ्रू फर्स्ट फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन, इट बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, सो बोथ द रेज दे मीट एट दिस पॉइंट। अब मैं क्या करूंगा पता है, यहां पे मैं स्ट्रेट लाइन बनाऊंगा, ये जो स्ट्रेट लाइन है दैट इज योर ऑब्जेक्ट, सॉरी दैट इज योर इमेज। और ये इमेज कैसी बनानी है मुझे, सपोज ऑब्जेक्ट ए बी है तो इमेज होगी ए डैश बी डैश, ए डैश बी डैश, और यहां पे हमें पता है फोकस पे इमेज बनती है, तो यहां पे मैं क्या लिख दूंगा F2। अभी समझ में आया तुम्हें, मैंने F2 F1 पहले क्यों नहीं लिखा, क्योंकि मैं पहले रे डायग्राम बना के बाद में अगर लिखूंगा तो वो एक्यूरेट दिखेगा, अच्छा दिखेगा, वो तुम्हारा मिस्टेक नहीं होगा, दैट इज द टेक्निक विच आई एम टॉकिंग अबाउट। आगे और एक एग्जाम्पल दूंगा, डोंट वरी, मैं सब में तो नहीं दे सकता ड्रॉ करके एग्जाम्पल, क्योंकि तुम्हें ड्रॉइंग ड्रॉ करना है, इसको सीखना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन मैं जहां पे हो सकता है मैं तुम्हें ऐसे ये टेक्निक आगे रिपीट करता रहूं, ठीक है। तो केस 2 पे हम लोग आ चुके हैं, केस 2 पे हम लोग आ चुके हैं, ओके। सो सेकेंड केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड 2F। नाउ आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज हैपनिंग, इनिशियली देर आर देर वॉज द पोजिशन ऑफ ऑब्जेक्ट वॉज एट इन्फिनिटी, सो देर आर 6 पोजिशंस, रिमेंबर देर आर 6 पोजिशंस एट विच दिस ऑब्जेक्ट इज केप्ट। तो पहले ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे था, मतलब बहुत दूर था, फिर ऑब्जेक्ट को अब थोड़ा सा सेकेंड केस में पास में लेके आया। नाउ यू कैन सी दिस ऑब्जेक्ट इन दिस फिगर विच आई एम शोइंग यू ओवर हियर, यू कैन सी दिस ऑब्जेक्ट विच इज प्लेस्ड बियॉन्ड 2F। नाउ यू मस्ट बी वंडरिंग
ये देखो ये है ऑब्जेक्ट. नो यू मस्ट बी वंडरिंग व्हाट इज दिस 2f. 2f तो अभी तक हमने कुछ पढ़ा नहीं है. 2f इज द डिस्टेंस विच इज डबल द फोकल लेंथ. डबल द फोकल लेंथ. फोकल लेंथ क्या है? द डिस्टेंस बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस. उसको अगर डबल कर दे ठीक है तो मतलब तुम्हें मिलेगा 2f1. ये 2f1 एक पोजिशन है इन फ्रंट ऑफ द लेंस जहां पे हम ऑब्जेक्ट को अगर रखेंगे तो वी कैन गेट सम सर्टन इमेज और वो इमेज की कैरेक्टरिस्टिक्स को हम लोग फिगर आउट कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं. ठीक है सो ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बियॉन्ड 2f1. बियॉन्ड 2f1 अब क्या हो रहा है यहाँ पे? रे डायग्राम देख के समझ में आ रहा है कि क्या होगा. एक रे पैरेलल जाएगी और हमें पता है कि जो भी रे पैरेलल जाती है, व्हेनेवर अ रे इज इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन, सॉरी आफ्टर रिफ्रैक्शन, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट बिकम्स, सॉरी इट पासिस थ्रू द फोकस, इट पासिस थ्रू द फोकस. ठीक है तो ये एक रे ऑफ लाइट हो गई. दूसरी रे ऑफ लाइट जो ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी और थ्रू आउट एज इट इज चली जाएगी और ये जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे दोनों रेज वहां पे बनेगी इमेज. अब रे ऑफ लाइट क्योंकि एक्चुअली इंटरसेक्ट कर रही है आफ्टर रिफ्रैक्शन तो कैसी इमेज बनेगी? रियल इमेज बनेगी. अच्छा ये इमेज रियल है तो इन्वर्टेड तो होगी ही. यस इट इज इन्वर्टेड. हमें दिख रहा है कि इमेज इज फॉर्मिंग बिलो प्रिंसिपल एक्सिस सो इट इज इन्वर्टेड एंड इट इज डिमिनिश्ड. अगर तुम ऑब्जेक्ट की साइज देखो और इमेज की साइज देखो तो इमेज छोटी है ऑब्जेक्ट से. ठीक है सो इट इज अ डिमिनिश्ड इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट ए बी. ठीक है सो इमेज इमेज लोकेशन क्या है? इमेज इज फॉर्म्ड ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस बिटवीन f2 एंड 2f2. ठीक है एंड इट इज रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड. अब ये चीज तुम्हें बनानी है रे डायग्राम. बट रिमेंबर वन थिंग कि रे डायग्राम बनाने के लिए ऑब्जेक्ट का लोकेशन तो तुम्हें दे देंगे कि ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड 2f1 और कुछ नहीं देंगे. फाइंड आउट द लोकेशन ऑफ द इमेज एंड द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इमेज ऐसे पूछेंगे वो लोग. बट यू शुड रिमेंबर द लोकेशन एंड द कैरेक्टरिस्टिक बिफोर ड्रॉइंग द रे डायग्राम. तो लोकेशन कहाँ पे है? बिटवीन f2 एंड 2f2 ऑन द अदर साइड एंड कैरेक्टरिस्टिक क्या है? रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड. ठीक है तो अब मैं तुम्हें बताता हूँ मेरी टेक्निक जो मैंने तुम्हें बताई थी शॉर्टकट. इसको तुम चीटिंग मेथड भी बोल सकते हो. बहुत लोग बोलते हैं कि ये तो चीटिंग हो गई क्योंकि तुम f1 f2 मार्क नहीं कर रहे हो. हाँ लेकिन चीटिंग करनी पड़ती है. अपने को मार्क्स लूज नहीं करने क्योंकि ये जो पैरेलल रे ऑफ लाइट हम बनाने वाले हैं ये कोई ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन से तो बनाएंगे नहीं, राइट? तो इसमें कुछ पैरेलल में गलती हो गई तो आगे प्रॉब्लम हो सकता है. ठीक है इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि डोंट कॉल इट अ चीटिंग मेथड. ऑल्दो इट इज अ शॉर्टकट मेथड ठीक है बट इट इज यूजफुल फॉर यू टू गेट अ मार्क्स बिकॉज वी आर नॉट गोइंग टू डू एनी ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन. रिमेंबर दैट. सो सबसे पहले क्या बनाना है अपने को? प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है चलो मैं प्रिंसिपल एक्सिस बना देता हूं सबसे पहले. ओके प्रिंसिपल एक्सिस बना दिया. ये प्रिंसिपल एक्सिस पे हमको यहां पे एक ऑप्टिकल सेंटर बनाना है. ये ऑप्टिकल सेंटर में से मुझे एक लाइन बनानी है जो उसका प्रिंसिपल सेक्शन बोलते हैं इसको, प्रिंसिपल सेक्शन. और ये प्रिंसिपल सेक्शन को ज्वाइन करके आई विल मेक द कॉन्वेक्स लेंस. ठीक है कॉन्वेक्स लेंस बन गया. अब इसके बाद पहले तो ऑब्जेक्ट की लोकेशन बता देते हैं हम लोग. तो ऑब्जेक्ट बियॉन्ड 2f1 है तो टेंटेटिव लोकेशन ऑब्जेक्ट की ये ए है और ये बी. ठीक है और कुछ मैंने मार्क नहीं किया है f1 f2 कुछ भी मार्क मत करो अभी. ठीक है अब यहां से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे. लेट मी सिलेक्ट ब्लैक इंक एंड लेट मी ड्रॉ अ पैरेलल लाइन फ्रॉम दिस पॉइंट. ठीक है विच विल गो अप टू हियर. ठीक है तो थोड़ा समझ के पैरेलल लाइंस बना दो. पैरेलल लाइन बना दो. अब यहां से तुम और एक लाइन ड्रॉ करोगे विच विल पास थ्रू फोकस. ठीक है कुछ भी मार्क मत करो. तुम्हें लगेगा तुम्हें पता चल जाएगा फोकस किधर होना चाहिए. मैं तुम्हें बताता हूं कि अप्रॉक्सीमेटली फोकस प्रिंसिपल एक्सिस से कहां पे होगा. जस्ट मोमेंट. ठीक है तो ये मुझे लगता है कि यहां पे मैं फोकस रखूंगा. ठीक है f1 यहां पे रखूंगा.
ये फर्स्ट रे ऑफ लाइट बनाया मैंने, तो इसको मैं एरो दे देता हूं, ये पैरेलल जाता है. द रे ऑफ लाइट विच इज इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन इट पासिस थ्रू द फोकस. ये फोकस से पास हो रहा है, पक्की बात है. अब यहां पे लिख दो एफ टू, एफ वन तो ये साइड होता है राइट, एफ टू. सेकेंड रे ऑफ लाइट कैसी मैंने बताई थी, इट विल पास थ्रू वॉट, इट विल पास थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर. ठीक है, तो यहां से लाइन बनाएंगे हम लोग एंड मेक इट पास थ्रू ऑप्टिकल सेंटर. हो रहा है ऑप्टिकल सेंटर से पास, और ये कहां पे बन रहा है, बिटवीन एफ टू एंड टू एफ टू. देखो एग्जैक्टली ऑप्टिकल सेंटर से पास हुआ और ये इंटरसेक्ट कर रही है दोनों लाइंस यहां पे. यहां पे तुम एक बना दो इमेज, ठीक है, इमेज डिमिनिश्ड हुई. अब यहां पे नाम दे दो इसको ए डैश बी डैश, करेक्ट. इमेज का लोकेशन फिर से हम लोग कंफर्म कर लेते हैं, द इमेज इज बिटवीन एफ टू एंड टू एफ टू. ग्रेट, तो लेट मी मार्क टू एफ टू नाउ. सो टू एफ टू विल बी समवेयर ओवर हियर. जितना ऑप्टिकल सेंटर से एफ टू दूर है उतना ही एफ टू एफ टू से टू एफ टू दूर होगा, मतलब यहां पे कहीं टू एफ टू. और यहां पे मार्क कर दो एफ वन एंड द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड टू एफ वन, तो टू एफ वन. ठीक है, हो गया, इमेज प्रॉपर बना. यहां पे तुम्हें फुल मार्क्स मिलेंगे, मार्क्स कभी कटने ही नहीं वाले. समझ में आया टेक्निक तुमको? टेक्निक ये है कि डोंट बी इन अ हरी टू मार्क एफ वन एंड एफ टू. ठीक है, उसको अंदाजे से ही मार्क करना है, कोई मेजरमेंट लेने की जरूरत नहीं है, पूरा अंदाजे से करना है काम. तो तुम्हारा जो डायग्राम है, रे डायग्राम, वो अच्छा दिखेगा, इट विल बी प्रेजेंटेबल, इट विल लुक नाइस एंड इट विल बी करेक्ट एंड यू विल गेट फुल मार्क्स. दैट इज द होल आइडिया. हमें ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन नहीं करना. ठीक है, सो आई मेक माई पॉइंट वेरी क्लियर वॉट एवर आई एम टॉकिंग अबाउट नाउ, सो दैट नाउ आई एम नॉट गोइंग टू ड्रॉ एनी मोर रे डायग्राम्स. आई एम जस्ट गोइंग टू डिस्कस देम एंड आई एम गोइंग टू मूव फॉरवर्ड. ठीक है, सो ये सेकेंड केस था व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड 2f1. इसका एप्लीकेशन क्या है? अ कॉन्वेक्स लेंस इज यूज्ड इन दिस मैनर एज अ कैमरा लेंस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज नॉट वेरी फार इज टू बी फोटोग्राफ्ड. ठीक है, बहुत दूर इन्फिनिटी पे जो ऑब्जेक्ट नहीं है, थोड़ा नजदीक ऑब्जेक्ट है, उसको फोटोग्राफ करने के लिए कैमरा लेंस में यही टेक्निक से यूज होता है, यही रे डायग्राम का जो एग्जाम्पल है वो यूज होता है. अच्छा, थर्ड केस इज व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट 2f1. ठीक है, तो थर्ड केस में क्या है, ऑब्जेक्ट 2f1 पे, ये देखा ऑब्जेक्ट का साइज 2f1 पे, वही सेम दो रेज वो लोग यूज कर रहे हैं. वन रे इज इंसिडेंट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस एंड आफ्टर रिफ्रैक्शन पासिस थ्रू द फोकस, द अदर रे इज पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर. नाउ दे मीट एट दिस पॉइंट. ठीक है, एट दे मीट एट दिस पॉइंट एंड एट दिस पॉइंट वी हैव मेड एन इमेज. नाउ हियर इंटरेस्टिंगली वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज हैपनिंग, दैट द इमेज साइज एंड द ऑब्जेक्ट साइज बोथ आर सेम. ऑब्जेक्ट और इमेज की जो हाइट है ना, वो एग्जैक्टली सेम है इस पोजिशन पे. तो रिमेंबर एट 2f1 द ऑब्जेक्ट एंड इमेज विल बी ऑफ द सेम साइज. ठीक है, बट इमेज विल बी रियल इन्वर्टेड एंड ऑफ द सेम साइज एंड इट विल बी फॉर्म्ड एट 2f2. मतलब जितना दूर ऑब्जेक्ट है लेंस से उतना ही दूर इमेज होगा. सो दिस इज अ स्पेशल पोजिशन. और ये पोजिशन ना, मैं तुम्हें इसका रे डायग्राम बनाना, मैंने बोला था कि मैं नहीं बनाऊंगा, लेकिन इसका रे डायग्राम मैं बनाना चाहूंगा. ठीक है, तो थोड़ा इसको मैं नीचे ले लेता हूँ. सो लेट मी गिव यू द टेक्निक फॉर ड्रॉइंग द रे डायग्राम व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट 2f1. सबसे पहले मैंने तुम्हें बताया कि वी हैव टू ड्रॉ प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, चलो प्रिंसिपल एक्सिस से शुरू करते हैं. उसके बाद प्रिंसिपल सेक्शन बना देंगे हम एक.
ये रेड डॉट जो था वो ऑप्टिकल सेंटर था। यहां से एक लेंस बना देंगे, ठीक है। इसके बाद सी यहां पे एक हम लोग चालाकी करेंगे। चालाकी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना, ठीक है। सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू टेक एन अप्रॉक्सिमेट मेजरमेंट एंड ड्रॉ द ऑब्जेक्ट एंड द इमेज बिफोर वी ड्रॉ एनीथिंग। तो ये अप्रॉक्सिमेट मेजरमेंट से हो रहा है, ठीक है। अब यहां पे एक ऐसा डॉटेड लाइन बना दो। अब एक काम करो, देखो ये इमेज है, ठीक है। इमेज को मैं डार्क करने वाला हूं, इसको पेंसिल से तुम बनाओगे तो तुम इरेज भी कर सकते हो आराम से। एक मैं चालाकी करने वाला हूं, ठीक है। एक मैं चालाकी कर रहा हूं, प्लीज देख लेना भाई। एक जो लाइन मैंने तुम्हें बोली थी विच पासिस थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर, ये मैंने पहले बना दी, ठीक है। सपोज यहां पे एक लाइन, दूसरी लाइन जो मैंने बोला था कि वो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस बनाऊंगा, वो बना देता हूं। ठीक है, पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। इसके बाद हम क्या करेंगे पता है, बहुत जबरदस्त चालाकी है ये इसी पॉइंट से आई एम जस्ट गोइंग टू मेक दीज टू लाइंस मीट ओवर हियर। यू सी व्हाट आई डिड, मैंने कुछ मार्क नहीं किया, कोई भी मार्किंग कुछ नहीं। मैंने पहले ही वो ऑब्जेक्ट और इमेज की पोजीशन इक्विडिस्टेंट बना दिए लेंस से, और उनकी साइज भी एक ले ली है, इनकी साइज भी मैंने अब तकरीबन एक ले ली है। सी नाउ आई एम गोइंग टू मेक इट डार्क, ठीक है। तो अगर ये ए बी है तो ये है ए डैश बी डैश, ठीक है। ये है ओ एंड हियर यू हैव योर एफ टू, दिस इज टू एफ टू, दिस इज टू एफ वन, और यहां पे हम लोग लिख देंगे एफ वन। ग्रेट, समझा टेक्निक, समझा तुम्हें। ये जो F1 F2 जो बाद में लिखने का जो फॉर्मेलिटी है सब एंड में करना है, तो इसमें क्या लगेगा, प्रॉपर लगेगा कि जो इमेज की और ऑब्जेक्ट की साइज है दैट इज सेम, द इमेज इज रियल इन्वर्टेड एंड ऑफ सेम साइज, द इमेज इज एट 2F2, द ऑब्जेक्ट इज एट 2F1, प्रॉपर, ठीक है। रे इसमें आप ये मार्क कर दो एरो के जो एरोज है वो मार्क कर दो, दैट्स इट, यू गेटिंग इट। सो दिस इज हाउ यू ड्रॉ द रे डायग्राम, यू यूज दिस टेक्निक्स फॉर ड्रॉइंग रे डायग्राम। दिस इज योर केस नंबर थ्री व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट 2F1, थ्री मोर केसेस टू गो, ओके। एप्लीकेशन ऑफ दिस केस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट 2F1 इज कॉन्वेक्स लेंस इज यूज इन अ टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप फॉर इरेक्टिंग द इन्वर्टेड इमेज फॉर्म्ड बाय द ऑब्जेक्टिव लेंस। सो टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप का मतलब है लैंड टू लैंड, जो ऑब्जेक्ट फार अवे ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए जो टेलीस्कोप्स यूज होते हैं, जो जनरली सिविल इंजीनियर्स यूज करते हैं, ठीक है। तो वैसे टेलीस्कोप्स में कॉन्वेक्स लेंस को रखते हैं हम लोग, और वो जो इमेज इन्वर्टेड इमेज होती है उसको इरेक्ट करके हमको दिखाता है, ओके। केस फोर है व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन एफ वन एंड टू एफ। अब ऑब्जेक्ट को थोड़ा और करीब लेके आए, पहले ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे था, इन्फिनिटी से ऑब्जेक्ट को लेके आए बियॉन्ड टू एफ वन, बियॉन्ड टू एफ वन से लेके आए टू एफ वन पे, टू एफ वन से लेके आए बिटवीन टू एफ वन एंड एफ वन। अब यहाँ पे सेम दो रेज यूज की है, बट अब जो इमेज है वो थोड़ी दूर चली गई। यू सी द इमेज इज फाउंड बियॉन्ड टू एफ टू, यू नो द टेक्निक्स टू ड्रॉ द रे डायग्राम, सो प्लीज डू इट। यू कैन पॉज द वीडियो एंड ट्राई टू ड्रॉ द रे डायग्राम विथ माई इंस्ट्रक्शंस। Follow my instructions. That is the main thing. Because see, this is not live class. I cannot see what you are doing. But only thing is, you are getting my instructions very clearly. Acha, you are confused? Watch the video again.
सो देर इज नो इश्यूज, आई एम गिविंग क्लियर इंस्ट्रक्शन जो टेक्निक यूज करनी है उसके लिए. फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो हम इसके ऊपर बात कर सकते हैं. बट मैं जो तुम्हें बता रहा हूं, अगर उतना फॉलो किया तो तुम्हारा रे डायग्राम ड्रॉ करने का जो स्किल है ना वो पूरा डेवलप हो गया. ठीक है. सो हियर द इमेज इज फॉर्म्ड बियॉन्ड 2F1. इट इज रियल, इट इज इन्वर्टेड एंड इट इज मैग्निफाइड. ये इमेज की कैरेक्टरिस्टिक्स है. इमेज इज रियल, इन्वर्टेड एंड मैग्निफाइड. इमेज बड़ा है, उसका साइज बड़ा है. रियल, इन्वर्टेड एंड मैग्निफाइड एंड बियॉन्ड 2F1. ठीक है. सो ये याद रखना इसको प्लीज, के इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है. ऑब्जेक्ट को थोड़ा पास लाया, अब इमेज की साइज बढ़ रही है. देख रहे हो तुम, एक इसका पैटर्न भी याद रखना है तुम्हें. एप्लीकेशन क्या, इन दिस मैनर कॉन्वेक्स लेंस इज यूज्ड इन सिनेमा एंड स्लाइड प्रोजेक्टर्स. ये भी याद रखना है. हियर द मैग्निफाइड इमेज इज ऑब्टेन्ड ऑन अ स्क्रीन प्लेस्ड एट अ लार्ज डिस्टेंस ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस. केयर इज टेकन टू पुट द स्लाइड ऑन द फिल्म इन फ्रंट ऑफ द लेंस जस्ट बियॉन्ड द फोकस इन इन्वर्टेड पोजिशन सो टू ऑब्टेन एन इरेक्ट एंड मैग्निफाइड इमेज ऑन द स्क्रीन. मतलब अगर तुम्हारी स्लाइड या जो फिल्म है प्रोजेक्टर की वो तुमने अगर इन्वर्टेड रखी तो उसका इरेक्ट इमेज मिलेगा तुम्हें. इरेक्ट मैग्निफाइड इमेज ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस एंड रियल इमेज. ठीक है. ओके. व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट F1. अब ऑब्जेक्ट को बिटवीन 2F1 और F1 था, उसको F1 पे लेके आए. और इस केस में इमेज कहाँ पे फॉर्म होता है? इन्फिनिटी पे. क्योंकि ये जो दो रेज ऑफ लाइट है जो एक पैरेलल जाके फोकस से पास हो रही है और एक ऑप्टिकल सेंटर से, ये दोनों एक दूसरे से पैरेलल निकल रही है. सो हियर यू हैव टू बी वेरी केयरफुल इन ड्रॉइंग रे डायग्राम्स व्हाइल यू अप्लाई द टेक्निक. सो दिस इज द फिफ्थ पोजिशन. अच्छा, इसका यूज क्या है? अच्छा, इसमें भी द ऑब्जेक्ट द इमेज कैरेक्टरिस्टिक, इट इज फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी, इट इज रियल, इन्वर्टेड एंड हाईली मैग्निफाइड. हाईली मैग्निफाइड. ठीक है. अच्छा, इसमें एप्लीकेशन देखो. इन दिस मैनर अ कॉन्वेक्स लेंस इज यूज्ड इन द कॉलीमेटर ऑफ स्पेक्ट्रोमीटर टू ऑब्टेन पैरेलल बीम ऑफ लाइट प्लेसिंग द सोर्स ऑफ लाइट एट द फोकस ऑफ कॉन्वेक्स लेंस. मतलब स्पेक्ट्रोमीटर इज यूज्ड फॉर ऑब्टेनिंग स्पेक्ट्रम. स्पेक्ट्रम पता है ना तुम्हें, द बैंड ऑफ 7 कलर्स ऑफ लाइट. तो ये जो स्पेक्ट्रोमीटर है या जो स्पेक्ट्रम है उसको स्पेक्ट्रोमीटर का जो स्पेक्ट्रम है उसको ऑप्टेन करने के लिए इसका यूज होता है. ठीक है. टू ऑप्टेन अ पैरेलल बीम ऑफ लाइट बाय प्लेसिंग द सोर्स ऑफ लाइट एट द फोकस ऑफ कॉन्वेक्स लेंस. करेक्ट. चलो केस 6, लास्ट केस पे आ गए हम लोग. व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन लेंस एंड फोकस, मतलब ऑब्जेक्ट को और नजदीक लेके आए फोकस और लेंस के बीच में. देखो अब क्या हो रहा है, बहुत ही अजीब चीज हो रही है. Two rays of light, one parallel to the principal axis and one through optical center, they do not meet behind the lens. Although they go far from each other, but when they are produced backwards, they appear to meet behind the lens. ऐसा लगता है कि लेंस के पहले, मतलब in front of the lens, वो appear to meet कर रहे हैं, and we get erect, virtual erect and magnified image of the object. तो जबी भी object को बहुत पास रखेंगे लेंस के, फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, तो हमें वर्चुअल इरेक्ट और मैग्निफाइड इमेज मिलेगी. क्योंकि ये रेज ऑफ लाइट, ये जो रिफ्रैक्टेड रेज ऑफ लाइट है, वो तो कभी मिलेंगे ही नहीं. दे विल नेवर मीट इन फ्रंट ऑफ द लेंस, दे विल मीट बिहाइंड द लेंस. ठीक है. सो इसका जो एप्लीकेशन है वो है रीडिंग ग्लास या मैग्नीफाइंग ग्लास या सिंपल माइक्रोस्कोप. रीडिंग ग्लासेस जो होते हैं या मैग्नीफाइंग ग्लासेस जो होते हैं, उसमें ये तरीके से हम लोग इमेज ऑप्टेन करते हैं. तो मैग्नीफाइड इमेज जो हमें दिखती है मैग्नीफाइंग ग्लासेस से देखने के लिए, वो इसी तरीके से देखी जाती है. और मैग्नीफाइंग ग्लास में मैग्नीफाइंग ग्लास का जब हम यूज करते हैं फॉर मैग्नीफाइंग एनी ऑब्जेक्ट, वी कीप द ऑब्जेक्ट वेरी वेरी नियर टू दैट मैग्नीफाइंग ग्लास, दैट इज बिटवीन फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर ऑफ मैग्नीफाइंग ग्लास. ओनली देन वी कैन ऑब्टेन इट्स मैग्नीफाइड इमेज. इसका एप्लीकेशन क्या है? इन दिस मैनर अ कॉन्वेक्स लेंस इज यूज्ड एज अ रीडिंग लेंस, दैट इज अ मैग्नीफाइंग ग्लास और अ सिंपल माइक्रोस्कोप, टू फॉर्म मैग्नीफाइड वर्चुअल इमेज ऑफ टाइनी ऑब्जेक्ट सच एज स्मॉल लेटर ऑफ अ बुक और स्मॉल पार्ट ऑफ अ वॉच एक्सेट्रा. ठीक है. अच्छा, तो इससे क्या हमें समझ में आता है कि कॉन्वेक्स लेंस से हम रियल और वर्चुअल दोनों इमेजेस बना सकते हैं. जनरली कॉन्वेक्स लेंस से रियल इमेज ही बनती है. एक ही केस है जहां पे वर्चुअल इमेज बन रही है. ठीक है.
जनरली जब भी जनरली जो साइज ऑफ इमेज है वो पहले डिमिनिश्ड होती है, फिर उसकी साइज बड़ी होते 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 मैग्निफाइड हो जाती है, ठीक है? व्हेन द ऑब्जेक्ट इज वेरी फार ऑफ, द इमेज फॉर्म्ड बाय कॉन्वेक्स लेंस इज रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड, एज द ऑब्जेक्ट इज मूव्ड टूवर्ड्स द लेंस अप टू 2F, द इमेज मूव्स अवे फ्रॉम द फोकस ऑफ द लेंस ऑन द अदर साइड। हाउएवर द इमेज फॉर्म्ड विल रिमेन रियल इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड, बट इट्स साइज विल ग्रेजुअली इंक्रीज, एंड एज द ऑब्जेक्ट इज एट 2F, द इमेज इज रियल इन्वर्टेड एंड ऑफ द सेम साइज, एंड इट इज ऑब्टेन्ड एट 2F ऑन द अदर साइड ऑफ द लेंस। फर्दर ऑन मूविंग द ऑब्जेक्ट फ्रॉम 2F टूवर्ड्स द फोकस, द इमेज विल रिमेन रियल एंड इन्वर्टेड, बट इट्स साइज विल बिकम मैग्निफाइड। बट एज द ऑब्जेक्ट इज एट फोकस, द इमेज विल मूव टू इन्फिनिटी, एंड बियॉन्ड फोकस इफ यू ब्रिंग द ऑब्जेक्ट क्लोजर टू द लेंस यू विल गेट अ वर्चुअल इरेक्ट एंड हाईली मैग्निफाइड इमेज। ठीक है, सो ये तुम ऑब्जेक्ट को मूव करो लेंस के रिस्पेक्ट से या लेंस को मूव करो विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट, यू विल गेट द सेम ऑब्जर्वेशन। तो ये एक टेबल है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं तुम्हें पहले से बता रहा हूं कि यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज डिटेल्स, पोजिशन ऑफ ऑब्जेक्ट, रिस्पेक्टिव पोजिशन ऑफ इमेज, साइज ऑफ इमेज, नेचर ऑफ इमेज एंड द एप्लीकेशन। इफ यू रिमेंबर दिस मच, रे डायग्राम बनाना और मेरी टेक्निक जो मैंने तुम्हें बताई, रे डायग्राम बनाना तुम्हारे लिए बहुत ईजी हो जाएगा। उसके बाद है कैरेक्टरिस्टिक एंड लोकेशन ऑफ इमेज फॉर अ कॉनकेव लेंस। देखो कॉनकेव लेंस में कोई प्रॉब्लम ही नहीं, क्यों पता है? क्योंकि कॉनकेव लेंस में सिर्फ दो ही पोजीशन है जो हमें याद रखनी, एक तो है जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होता है, दूसरा व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एनी वेयर बिटवीन द इन्फिनिटी एंड ऑप्टिकल सेंटर ऑफ अ कॉनकेव लेंस। जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होता है तो उसकी वर्चुअल इरेक्ट एंड हाईली डिमिनिश्ड पॉइंट साइज इमेज बनती है फोकस पे F2 पे। जब पैरेलल रेज ऑफ लाइट आती है ऑब्जेक्ट से, बट व्हेन द रेज आर नॉट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, तुम्हें फिर से हाईली डिमिनिश्ड वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगी फोकस पे। और जब ये जो केस, ये जो दोनों रे डायग्राम मैंने तुम्हें बताया, इसका यूज है गैलीलियन टेलीस्कोप में। गैलीलियन टेलीस्कोप में क्या होता है कि जो वर्चुअल इरेक्ट और हाईली डिमिनिश्ड इमेज इमेज होती है हेवनली बॉडी की, कोई भी बहुत बड़े हेवनली बॉडी की ऐसी जो इमेज होती है वो कहाँ बनती है? वो कहाँ बनती है? इट इज फॉर्म्ड एट फोकस। वहां पे एक स्क्रीन होता है जहाँ वहां पे तुम्हें स्क्रीन नहीं, आई एम सॉरी, वहां पे तुम्हें फोकस पे, उस लेंस के फोकस पे तुम्हें ऐसी इमेज अपियर होती है, ठीक है? केस टू है व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट फाइनाइट डिस्टेंस एनीवेयर बिटवीन इंफिनिटी एंड ऑप्टिकल सेंटर। इंफिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रख दो, तुम्हें जो इमेज मिलेगी वो ऐसी होगी, वर्चुअल इरेक्ट हाईली डिमिनिश्ड एंड बिटवीन फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर। हमेशा उसकी लोकेशन, उसका नेचर सेम ही रहे, वर्चुअल इरेक्ट, इरेक्ट या अपराइट, हाईली डिमिनिश्ड या फिर डिमिनिश्ड, एंड बिटवीन फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर ऑन द सेम साइड ऑफ द लेंस, ठीक है? और इसका यूज क्या है पता है? इसका यूज है स्पेक्टेकल्स। जो तुम में से बहुत सारे बच्चे ग्लासेस पहनते हैं, वो ग्लासेस में जो तुम्हारा पावर है दैट इज मोस्टली नेगेटिव, मतलब यू हैव मायोपिया। तो जिसको भी मायोपिया होता है या तो शॉर्ट साइटेडनेस होता है, वो लोग जो स्पेक्टेकल्स यूज करते हैं उसके जो लेंसेज होते हैं दे आर कॉनकेव लेंसेज, और ये कॉनकेव लेंसेज में जो इमेज बनती है वो ऐसी ही बनती है, दैट इज डिमिनिश्ड इमेज। अगर तुम देखोगे किसी कॉनकेव लेंस को, ऑब्जर्व करोगे दूर से, तो तुम्हें ऐसे डिमिनिश्ड इमेज दिखेगी। अ कॉनकेव लेंस इज यूज्ड इन स्पेक्टेकल फॉर शॉर्ट साइटेड पर्सन इन दिस मैनर। फ्रॉम द अबव वी नोटिस दैट इररिस्पेक्टिव ऑफ पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, द इमेज फॉर्म्ड बाय अ थिन कॉनकेव लेंस इज ऑलवेज वर्चुअल, अपराइट, डिमिनिश्ड, एंड इट इज सिचुएटेड ऑन द साइड ऑफ द ऑब्जेक्ट बिटवीन फोकस एंड द लेंस। व्हेन द ऑब्जेक्ट मूव्स from large distance towards the lens, the image shifts from focus towards the optical center. जब infinity पे object होता है, concave lens की infinity पे, तो image focus पे बनती है, और infinity से थोड़ा नजदीक लाओगे object को, जैसे जैसे image focus से optical center की तरफ shift हो जाएगी, ठीक है? उसकी size धीरे धीरे थोड़ी बड़ी हो जाएगी, but हमेशा वो diminished ही रहेगी, और object जो image होगी उसका nature हमेशा virtual and erect होगा।
ठीक है, तो ये उसका छोटा सा टेबल है, दो ही पोजीशन है, तो तुम्हें ज्यादा इसमें याद करने की जरूरत नहीं है, रे डायग्राम्स इतने हैं नहीं, ठीक है। तो ये भी हो गया। लास्ट है डिफरेंस बिटवीन इमेज फॉर्म बाय कॉन्वेक्स एंड कॉनकेव लेंस। कॉन्वेक्स लेंस में जो इमेज होती है वो रियल भी हो सकती है, वर्चुअल भी हो सकती है। वर्चुअल हमने देखा था सिक्स्थ पोजिशन के लिए, इफ इट इज रियल द ऑब्जेक्ट लाइज बियॉन्ड द फोकस, वाइल इट इज वर्चुअल इफ द ऑब्जेक्ट लाइज बिफोर द फोकस, मतलब बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस। इमेज बाय कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस इज ऑलवेज वर्चुअल फॉर ऑल पोजिशन। इमेज फॉर कॉन्वेक्स लेंस कैन बी मैग्निफाइड ऑफ द सेम साइज एंड एज वेल एज डिमिनिश्ड, सारी साइज की होती है। इफ इट इज मैग्निफाइड देन द ऑब्जेक्ट इज बिफोर 2f, बिफोर 2f मतलब बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड 2f। इफ इट इज ऑफ द सेम साइज देन द ऑब्जेक्ट इज एट 2f, एंड इफ इट इज डिमिनिश देन द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड 2f, बियॉन्ड 2f और एट इंफिनिटी। फॉर कॉन्केव लेंस द इमेज इज ऑलवेज डिमिनिश्ड, ठीक है। इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, कॉन्केव लेंस बहुत मिनिमल है उसका, बहुत ही सिंपल चीज है। कॉन्वेक्स लेंस के लिए द इमेज कैन बी इन्वर्टेड एज वेल एज इरेक्ट। द इमेज इज इन्वर्टेड इफ द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड फोकस एंड इरेक्ट इफ द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर, जो हमने देखा वर्चुअल इमेज के केस में, ठीक है। तो ऐसे इसके कुछ एग्जाम्पल्स है जो तुम्हें मैं सजेस्ट करूंगा कि आप प्लीज ये एग्जाम्पल्स एक बार गो थ्रू करो, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन तुम्हें बोर्ड्स में भी पूछते हैं और तुम्हारे एक्सरसाइज में भी ऐसे क्वेश्चन है कि ऐसे जो तुम दिख रहे हो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में, यू विल हैव अ रे डायग्राम बट इट इज इनकम्प्लीट रे डायग्राम, तुम्हें उसकी करस्पॉन्डिंग रे बना के इस रे डायग्राम को कंप्लीट करना, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन है, फिर ऐसे ऑब्जेक्ट बनाएंगे और लेंस कैसा होगा और उसकी इमेज कैसी होगी इस ऑब्जेक्ट की पोजिशन के लिए, उसके बारे में क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस तुम्हें एक्सरसाइज 5B में बहुत सारे मिल जाएंगे, प्लीज़ ये कंप्लीट करो। एक्सरसाइज काफ़ी बड़ी है, 30 क्वेश्चंस है इसमें और MCQs है 3, ये कंप्लीट करो। फिर थर्ड पार्ट पे जाएंगे, साइन कन्वेंशन एंड लेंस फार्मूला, इसमें थोड़े न्यूमेरिकल्स है बट बहुत इंटरेस्टिंग है ये पार्ट, ठीक है। सो आई विल सी यू इन द लास्ट इन द नेक्स्ट वीडियो, एंड टिल देन आई विश दैट यू विल फिनिश कंप्लीट दिस चैप्टर। ओके, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय। Complete this part, not the chapter. I'm sorry.